आजाद करीब आ जाएं प्लीज। उन हजरात से भी गुजारिश है जो तबरक नोश फरमा चुके हैं कि प्लीज आगे तशरीफ ला लें। आप सबको विलादत सैयद शहदा इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम मुबारक हो। और आपको विलादत अखीला बनी हाशिम शहजादी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा उनकी भी विलादत मुबारक हो आपको। और इंशाल्लाह कल शब यहाँ पर जश्न विलादत हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम यहाँ पर मुनक़िद होगा। मोहम्मद वाले मोहम्मद इंशाल्लाह कल भी आप लोग से गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएँ। मैं सबसे पहले गुजारिश करता हूँ सज्जाद नखवी से कि वो तिलावत कुरान करें। बिस्मिल्लाह सज्जाद। सलावत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعنا ووضع الميزان ألا تطغوا في وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذات الأكمام والحب بوذ العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان فبأي آلاء
يكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بار دیگر نعرہ صلوات، اللهم صل علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ سجاد، تھینک یو ویری مچ. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن جابر بن عبد اللہ الانصاری، عن فاطمۃ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة أتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها راية أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد.
सुम्मा अतैतुन अहवल किसा वखुलतु अस्सलामु अलैक या अबताहु या रसूलल्लाह अतअज़नु ली अन अकूना मअकुम तहतल किसा खाला वअलैक अस्सलाम या बिनती व या बसअती खद अज़न्तु लके फदखलतु तहतल किसा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद फलम्मा तमन्ना जमीअन तहतल किसा أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي اني ما خلقت سماء مبنية ولا ارض مدهية ولا خمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري الا في محبه هؤلاء الخمسه الذين هم تحت الكساء فقال الامين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم اهل بيت النبوه ومعدن الرساله هم فاطمه وابوها وبالها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا خمرا منيرة ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل ما أنا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرخوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وخذ الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि एक सूरह फातिहा और तीन मरतबा सूरह इख़लास पढ़कर तमाम मरहूमीन के लिए इसाल फरमा दें।
सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बारे दिगर बुलंद तर नारे सलावात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वाजिल फर। मैं गुजारिश करता हूँ जनाब अशर बैंदी साहब से आएँ और निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम पेश करें। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। हेलो कुदरती तौर पर मेरे ख़्याल में ये आज की रात का जश्न मनाने के लिए पटाखे बज रहे थे। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। हज़रात सबसे पहले तो अपनी जानिब से आईसी हुसैनी की इंतज़ामिया की जानिब से और इस जश्न के मुंतज़मीन की जानिब से आप तमाम हज़रात की खिदमत में ये जो तीन जश्न मनाने के लिए आज हम यहाँ यकजा हुए हैं जमा हुए हैं तो इन तीनों जश्नों की मुबारकबाद आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सबसे पहले जनाब जनाब आलिया आला मकामों के उनके लिए बुलंदतर सलावात। उसके बाद शहनशाह वफ़ा कमर बनी हाशिम हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लम और इमाम हुसैन के अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जश्न के लिए हम लोग यहाँ जमा हुए हैं। आप तमाम सरकार कोशिश करूँगा कि आपकी समातों को उस मकाम तक ले जा सकूँ जहाँ से जनाब ऐनुल हसन साहब और डॉक्टर सादिक नकवी साहब को अपने अशार आपके सामने पेश करने हैं। बहुत बड़ी जिम्मेदारी मुंतज़मीन की जानिब से मुझे सौंपी गई। बहरहाल मैं कोशिश करूँगा लेकिन आपकी बेदारी समात का मुतमन्नी रहूँगा कि आप लोग अपनी समातों को बेदार रखें और मेरे और पढ़ने वालों के साथ साथ रहें। तो सबसे पहले तो मैं गाज़ी अब्बास अलमदार के हवाले से चार मिसरे आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। जिस जिस के दिल की छत पे है अब्बास का आलम, जिस जिस के दिल की छत पे है अब्बास का आलम, उसको भला कहाँ कोई खदशा है आँच का, आँच का जहन्नुम के उसको भला कहाँ कोई खदशा है आँच का। है जिक्र पंजतन इसी पंजे के साए में, है जिक्र पंजतन इसी पंजे के साए में, इन पांच उंगलियों पे भरोसा है पांच का, इन पांच उंगलियों पे भरोसा है पांच का, इन पांच उंगलियों पे भरोसा है पांच का। सरकार तवज्जोहात का तालिब रहूँगा। चार मिसरे और आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इन पांच उंगलियों पे भरोसा है पांच का, इन पांच उंगलियों पे भरोसा है पांच का। और गमे हुसैन में जो लोग सोगवार नहीं, गमे हुसैन में जो लोग सोगवार नहीं, कहें वो कुछ भी हमें उनका एतबार नहीं। ये एक हिंदू शायर के चार मिसरे हैं कि कहें वो कुछ भी हमें उनका एतबार नहीं, दिखाई देते हैं रोज़े हुसैन के घर घर, दिखाई देते हैं रोज़े हुसैन के घर घर, यजीद तेरा तो टूटा कोई मज़ार नहीं। सरकार सरकार थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ ले आए ताकि माहौल इसी तरीके से कायम रहे। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। बारे
सरकार आज के इस जश्न में बहुत कोई लंबी लिस्ट नहीं है, तो इसी बेदारी समाज का मुतमन्नी मैं जश्न के आखिर तक रहूँगा। इंशाल्लाह अज़ीज़ आपके सामने जश्न के माहौल को कायम करने के लिए हमारे हर वक्त जो हम लोग पेश करते हैं कि यूथ की तरफ से हमारे पास रिप्रेजेंटेशन होती है, तो इस दफ़ा भी यूथ की जानिब से ये ब्रादरान ऑन मोहम्मद हमारे सामने हैं, और उसके बाद जनाब ऑन नकवी साहब, और फिर जनाब काशिफ हैदर साहब, और उसके बाद मेहमान शोरा डैलस से तशरीफ़ लाए हुए जनाब सैयद रज़ा अली साहब, और इंडिया से तशरीफ़ लाए हुए हमारे जाने पहचाने जनाब प्रोफेसर ऐनुल हसन साहब, और हमारे हरदल अज़ीज़ डॉक्टर सादिक नकवी साहब, यही हमारे आज के जश्न में मेहमान निगरानी हैं। तो आप लोगों से गुजारिश यही रहेगी कि अब से लेके जश्न के आखिर तक ये माहौल कायम रखें, और जो हजरात पीछे बैठे हैं ख़ास तौर पर उनकी तवज्जोहात का तालिब रहूँगा, उनकी तवज्जोहात के लिए चार मिसरे उन्हीं की नज़र कर रहा हूँ जनाब इमाम हुसैन के हवाले से, कि दीने खुदा समझ लिया काबा समझ लिया, दीने खुदा समझ लिया काबा समझ लिया, फर्श अजाब बैठ के क्या क्या समझ लिया, दीने खुदा समझ लिया काबा समझ लिया, फर्श अजाब पे बैठ के क्या क्या समझ लिया, और तुमसे कजा न होगी, तुमसे कजा न होगी कभी फिर नमाज हक, तुमसे कजा न होगी कभी फिर नमाज हक, तुमने अगर हुसैन का सजदा समझ लिया। तुमने अगर हुसैन का सजदा समझ लिया, और यकीनन यहाँ जितने अफराद यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ वो इस सजदे को समझ चुके हैं, जब ही इस फर्श अज़ा पे यहाँ पर इस वक्त बैठे हैं फर्श विला पे। मैं गुजारिश करूँगा यूथ की रिप्रेजेंटेशन के लिए जनाब ऑन और मोहम्मद से के तशरीफ़ लाएँ और बारगाह इमामत में नजराने अकीदत पेश करें। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद नारे सलावात। ज़रा जो दिल से ये कहा बता के क्या हुसैन है, सदा ये आई जान ले सदा सदा हुसैन है। ज़रा जो दिल से ये कहा बता के क्या हुसैन है, ये अंबिया मलाइका बने हैं जिसके सामने, ये अंबिया मलाइका बने हैं जिसके सामने, जो इब्तिदा से कबल है वो इब्तिदा हुसैन है, जो इब्तिदा से कबल है वो इब्तिदा हुसैन है, वो जिसके लौह पर न थे हुसैन ने उसे दिए, वो जिसके लौह पर न थे हुसैन ने उसे दिए, खुदा ने बस यही कहा तो क्या हुआ हुसैन है, खुदा ने बस यही कहा तो क्या हुआ हुसैन है। अगर कोई हुसैन सा सखी मिले तो लेके आ, अगर कोई हुसैन सा सखी मिले तो लेके आ, जो अपने घर की खाक में भी दे शिफा हुसैन है, जो अपने घर की खाक में भी दे शिफा हुसैन है। लहद अंधेरी रात है मगर हुसैन साथ है, लहद अंधेरी रात है मगर हुसैन साथ है, जहाँ कोई नहीं वहाँ पे आसरा हुसैन है, जहाँ कोई नहीं वहाँ पे आसरा हुसैन है। हुसैन का कटा हुआ
भी सर न तुमसे झुक सका, हुसैन का कटा हुआ भी सर न तुमसे झुक सका। अगर खुदा खुदी से है तो फिर खुदा हुसैन है। हुसैन का कटा हुआ भी सर न तुमसे झुक सका, हुसैन का कटा हुआ भी सर न तुमसे झुक सका। अगर खुदा खुदी से है तो फिर खुदा हुसैन है। अगर खुदा खुदी से है तो फिर खुदा हुसैन है। अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से, अजब लड़ी है जंग भी हुसैन ने यजीद से। बस इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था हुसैन है। बस इससे बढ़ के जीत क्या यजीद था हुसैन है। न जीतो नू भी थे मगर हुसैन की मिसाल क्या, न जीतो नू भी थे मगर हुसैन की मिसाल क्या। खुदा को जो बचा गया वो ना खुदा हुसैन है। खुदा को जो बचा गया वो ना खुदा हुसैन है। जरा जो दिल से ये कहा बता के क्या हुसैन है। सदा ये आई जान ले सदा सदा हुसैन है। اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم। حضرات अभी जब मैं यहाँ आ रहा था तो गाड़ी चलाते हुए मेरी नज़र पड़ी, मुझे चांद शाबान का नज़र आया। और शाबान वो महीना है जो सिर्फ़ और सिर्फ खुशियों से मंसूब है। तो इस हवाले से चार मिसरे सुन लीजिए और उसके बाद इंशाल्लाह एक मतलब और दो शेर, और ये मैं बिल्कुल तवातुर के साथ पेश करूँगा कि इसी में आलम इमकान के सुल्तान उतरे हैं, इसी में आलम इमकान के सुल्तान उतरे हैं। अबू तालिब के आंगन में सभी जीशान उतरे हैं, अबू तालिब के आंगन में सभी, जनाब शौकत शौकत के चार मिसरे के, अबू तालिब के आंगन में सभी जीशान उतरे हैं। मैं शाबानुल मौज़म का तारुफ और क्या लिखूं, मैं शाबानुल मौज़म का तारुफ और क्या लिखूं। महीना एक है लेकिन कई कुरान उतरे हैं, महीना एक है लेकिन कई कुरान उतरे हैं। कौन कौन से कुरान उतरे के फर्श पर उतरे हुए अरशे बरी देखे हैं, फर्श पर उतरे हुए अरशे बरी देखे हैं। आज तो खुल्द के बासी भी ज़मीं देखे हैं, आज तो खुल्द के बासी भी ज़मीं देखे हैं। कासिमो अकबरो अब्बासो हुसैनो असगर, कासिमो अकबरो अब्बासो हुसैनो असगर। हुस्न ने पहली दफ़ा इतने हंसी देखे हैं, हुस्न ने पहली दफ़ा इतने हंसी देखे हैं। मैं गुजारिश करूंगा हाथ जोड़ के उन हजरात से जो पीछे तशरीफ़ फरमा, खासतौर पर रेहान भाई, बाकर भाई, कि आप लोग तशरीफ़ लाइए आगे, जश्न का माहौल मज़ीद इससे बेहतर से बेहतर होता रहेगा इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। कासिमो अकबरो अब्बासो हुसैनो असगर, हुस्न ने पहली दफ़ा इतने हसीं देखे हैं। इसके साथ ही मैं दावत कलाम दूंगा जनाब ऑन दानिश नकवी को कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह इमामत में अपना कलाम पेश करें। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। आप तमाम मोमिनीन को मेरी जानिब से और मुंतज़मीन की जानिब से मौला इमाम हुसैन की विलादत का जश्न बहुत मुबारक हो। एक बार बुलंदतर सलवात भेजिएगा। यूसुफ अंकल का हुक्म हुआ बिल्कुल अभी, तो
चंदी शायर में मिल पाए इस मनकबत के वो पेश करूँगा आपकी खिदमत में इंशाल्लाह। एक बार सलवात भेजेगा। देख तू ऐ दवास्ता मंग ले दुआ, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। देख तू देख तू ऐदा वास्ता मंग ले दुआ, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब इतनी नमाज पढ़ हो ना बेचैन, इतनी नमाज पढ़ हो ना बेचैन, जितनी पढ़ाए अज तैनू हुसैन, इतनी नमाज पढ़ हो ना बेचैन, जितनी पढ़ाए अज तैनू हुसैन। मुस्तफा मुस्तफा सजदा वढ़ा कहंदा खुदा, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। देख तू ऐदा वास्ता मंग ले दुआ, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने मेरे नसीबा विच लिखी नहीं औलाद, मेरे नसीबा विच लिखी नहीं औलाद, कीती हुसैन मेरी झोली आबाद, मेरे नसीबा विच लिखी नहीं औलाद, मेरे नसीबा विच लिखी नहीं औलाद, कीती हुसैन मेरी झोली आबाद। सतपुत्र देके कया राहब तुजा, रब जाने ते हुसैन जाने, या अली मेरे नसीबा विच लिखी नहीं औलाद, कीती हुसैन मेरी झोली आबाद। सतपुत्र देके कया राहब तुजा, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। देख तू ऐदा वास्ता मंग ले दुआ, रब जाने ते हुसैन जाने, हर एक नबी गल हक दी मनवानी सकेया, पहचान हक पहचान रब दी जगनू करवानी सकेया। सलवात भेजेगा।
हर एक नबी गल हक दी मनवा नहीं सकेया, पहचान हक दी जगनू करवा नहीं सकेया। हर एक नबी गल हक दी मनवा नहीं सकेया, पहचान जगनू रब दी करवा नहीं सकेया। हर नबी जदो थक पया कहंदा रहा रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। और इस शेर पे खास तवज्जो है कि रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। कहंदे ने गाजी, कहंदे ने गाजी नुए सलवात नहीं गला बिल्कुल साथ नहीं दे रहा। इंशाल्लाह एक बार सलवात और भेजिए तो एक मंतव्य और पेश करूंगा चंद शायर। रब जाने तो है सैन क्या कहने दूंगा क्या कहने। वाह, एक मौला हुसैन की शान में बस मनकबत के चंद शायर और पेश करूंगा, एक बार सलवात भेजिएगा। तुझे देखना ही वुजू मेरा, तुझे देखना ही वुजू मेरा, तेरा जिक्र मेरी नमाज है, तू ही बख्श देता है शाहियां, तू ही बख्श देता है शाहियां। तू बड़ा गरीब नवाज है, तुझे देखना ही वुजू मेरा। तू नबी की पुश्त पहो अगर तो नमाज हक भी रुकी रहे, तू नबी की पुश्त पहो अगर तो नमाज हक भी रुकी रहे। तू हुसैन है, तू हुसैन है, तू नमाज की भी नमाज है, तुझे देखना भी वुजू मेरा। तू हर एक चीज से बेनियाज, सिफते खुदा भी है बेनियाज, तू हर एक चीज से बेनियाज, सिफते खुदा भी है बेनियाज। तुझे रब कहूँ उसे रब कहूँ, तुझे रब कहूँ उसे रब कहूँ, मैं यही कहूँगा ये राज है।
مجھے رب کہوں اسے رب کہوں میں یہی کہوں گا یہ راز ہے اور تو ملک کو بخش دے بالوں پر تو کسی کو بیٹے عطا کرے تیرے بچپنے کی زدوں پہ بھی تیرے بچپنے کی زدوں پہ بھی پروردگار کو ناز ہے تیرے بچپنے کی زدوں پہ بھی پروردگار کو ناز ہے تو ہی بخش دیتا ہے شاہیاں تو بڑا غریب نواز ہے تجھے دیکھنا بھی وضو میرا سرکار دو اعلانات آپ کے گوشہ گزار کرنے ہیں سب سے پہلے تو انشاءاللہ العزیز کل آئی سی حسینی میں جشن ولادت شہنشاہ وفا اسی عظیم الشان طریقے سے منایا جائے گا جیسا کہ حق ہے اس کا اور یہی شعرا حضرات جناب سید رضا علی صاحب ڈالس سے جناب ڈاکٹر صادق نقوی صاحب حیدرآباد انڈیا اور پروفیسر عین الحسن صاحب انڈیا سے تشریف لائے ہوئے شعرا یہ آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کریں گے آپ تمام حضرات سے اس میں اپنی شرکت کی درخواست ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز یہ جشن کل ٹھیک 7:30 بجے ڈنر کے ساتھ اس کا پروگرام کا آغاز ہوگا اور پھر نماز مغربین اور اس کے بعد جشن جیسا کہ آج سلسلہ رہا اور انشاءاللہ العزیز سنڈے کو جشن ظہور شہنشاہ وفا جشن ظہور شہنشاہ وفا درگاہ ابو الفضل بولنگ بروک میں اس کا انعقاد کیا جائے گا جس سے خطاب مولانا محبوب مہدی صاحب قبلہ کریں گے اور جناب ڈاکٹر صادق نقوی اور پروفیسر عین الحسن صاحب قبلہ اس جشن سے اپنا خطاب کریں گے اپنا کلام سنائیں گے آپ تمام حضرات سے جشن میں شرکت کی درخواست ہے یہ جشن انشاءاللہ ٹھیک 4 بجے شام کو شروع ہوگا اور آپ تمام سے اس میں شرکت کی درخواست ہے ایک دفعہ پھر تمام اہل ولا سے گزارش ہے کہ اپنی سماعتوں کو اسی طریقے سے جاگا ہوا رکھیے تاکہ یہ سلسلہ ڈاکٹر صادق نقوی صاحب تک پہنچے بیچ میں انشاءاللہ العزیز سید رضا علی صاحب ڈالس سے اور اس کے بعد پروفیسر عین الحسن صاحب قبلہ خطاب کریں گے اپنا کلام سنائیں گے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا انڈیا سے جناب بلال کاظمی صدا دے رہے ہیں آپ کی سماعتوں کے گوشہ گزار کر رہا ہوں کہ ماحول جس کو فرش ازا کا نہیں ملا بہت توجہات کا طالب رہوں گا یہ سارے اشعار آپ کی نظر کے ماحول جس کو فرش ازا کا نہیں ملا اس کو عبادتوں کا سلیقہ نہیں ملا ماحول جس کو فرش ازا کا نہیں ملا اس کو عبادتوں کا سلیقہ نہیں ملا کیا پوچھتے ہو مجھ کو ملا کربلا سے کیا کیا پوچھتے ہو مجھ کو ملا کربلا سے کیا یہ سوچ کر بتاؤ کہ کیا کیا نہیں ملا یہ سوچ کر بتاؤ کہ کیا کیا نہیں ملا یہ سوچ کر بتاؤ کہ کیا کیا نہیں ملا اور بہت توجہات کے آخر تمہیں یہ خواہش ہے رزق جنا ہے کیوں آخر تمہیں یہ خواہش ہے رزق جنا ہے کیوں مجلس میں کیا تمہیں کوئی حصہ نہیں ملا مجلس میں یا علی سرکار یہ دل سے نعرہ لگائیے بچے نے بہت دل سے نعرہ لگایا نعرہ حیدری آخر تمہیں یہ خواہش ہے رزق جنا ہے کیوں مجلس میں کیا تمہیں کبھی حصہ نہیں ملا اور پہلے غم حسین میں رولو بتاؤ پھر پہلے غم حسین میں رولو بتاؤ پھر دل کو سکون تمہارے ملا یا نہیں ملا
दिल को सुकून तुम्हारे मिला या नहीं मिला। बहुत तवज्जोहात के जाहिल हैं, कोर चश्म हैं, झूठे हैं वो जिन्हें। बहुत तवज्जोहात के आपकी मिजाज का शेर भी है कि शायद के जाहिल हैं, कोर चश्म हैं, झूठे हैं वो जिन्हें कुरान की आयतों में तबर्रा नहीं मिला। कुरान की आयतों में तबर्रा नहीं मिला। सरकार, इन चंद अशार के साथ मैं गुजारिश करूंगा शिकागो से ताल्लुक़ रखने वाले जनाब काशिफ हैदर साहब से कि तशरीफ़ लाएँ और जश्न से ख़िताब करें। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। मेरे ख़्याल में अभी वो यहाँ तशरीफ़ नहीं रखते हैं, मैंने इतनी मेहनत बहुत खामखें कर ली। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात, दोबारा से मेहनत करनी पड़ेगी। और वो जिसको करनी थी उससे नहीं हो सकी, मैं क्या करूँगा। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। सरकार, एक मिसरा हुआ था कराची में, आके ले जाए जिसे जितना उजाला चाहिए। इसमें जनाब मीर तकल्लुम साहब तकरीबन तमाम हजरात उनसे वाकिफ़ हैं, उनके छोटे भाई हैं, तकरीबन 19 या 20 साल के हैं ये मोहतरम सज्जाद। उनके चार मिसरे इस वक्त मेरे सामने आ गए हैं, वो आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करूंगा। ये इसी हवाले से कि आके ले जाए जिसे जितना उजाला चाहिए, ये 19 साल के जनाब सज्जाद मीर सज्जाद साहब के। पानी शह को ढूंढता था शाह पानी को नहीं। पानी शह, बहुत तवज्जोहात का तालिब रहूंगा कि पानी शह को ढूंढता था शाह पानी को नहीं। प्यासा सरवर को नहीं दरिया को कहना चाहिए, प्यासा सरवर को नहीं दरिया को कहना चाहिए। और कह रहे हैं ये शबे आशूर गुल होकर चराग, कह रहे हैं ये शबे आशूर गुल होकर चराग। आके ले जाए जिसे जितना उजाला चाहिए, आके ले जाए जिसे जितना उजाला चाहिए। और चार मिसरे, और उसके बाद इंशाल्लाह डेलस से मेहमान शायर जनाब सैयद रजाली साहब आपके सामने पेश करने की सआदत करूँगा कि ग़ुलाम है ये हर मोमिन, हर अज़ादार, हर मातमी का ये फ़िक्रा होना चाहिए जो चौथा मिसरा है कि ग़ुलाम फ़ातह बदरो हुनैन लिख देना, ग़ुलाम फ़ातह बदरो हुनैन लिख देना। सरकार, चौथे मिसरे पे बहुत तवज्जो चाहूँगा कि ग़ुलाम फ़ातह बदरो हुनैन लिख देना, ग़ुलाम फ़ातह बदरो हुनैन लिख देना। या सोगवार शह मशरक़ैन लिख देना, ग़ुलाम फ़ातह बदरो हुनैन लिख देना। या सोगवार शह मशरक़ैन लिख देना। तवज्जोहात के, अगर तमाम वसीयत न मेरी याद रहे, अगर तमाम वसीयत न मेरी याद रहे, मेरे कफन पे फ़कत या हुसैन लिख देना। मेरे कफन पे फकत या हुसैन लिख देना। इन चार मिसरों के साथ मैं दावत कलाम दूंगा। इन चार मिसरों के साथ मैं दावत कलाम दूंगा डेलस से तशरीफ लाए हुए हमारे मेहमान शायर जनाब सैयद रजा अली साहब को, कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह इमामत में अपना नजराना अकीदत पेश करें। आप लोगों से गुजारिश कि अपनी समातों को ऐसे ही बेदार रखिएगा। बर मोहम्मद वाल मोहम्मद सलावात। काश ऐसा होता कि मैं शायर होता, मैं शोरा का कलाम पढ़ता हूँ, शायरी का ज़ौक रखता हूँ।
चार मिसरे मैं खताकार हूँ गफार है तू मैं खताकार हूँ गफार है तू मैं स्याकार हूँ सतार है तू डाले दोज़ाक में के जन्नत में मुझे खुदा मालिको मुख्तार है तू मैं खताकार हूँ गफार है तू नाथ की कुछ शेर सुन लीजिए मुनव्वर सईद की नाथ है न कहीं से दूर है मन कोई करीब की बात है जिसे चाहे उस को नवाज दे हबीब की बात है जिसे चाह दर पे बुला लिया से चाह अपना बना लिया ये तेरे करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है मैं बुरों से लाख बुरा सही मगर उनसे है मेरा वास्ता मेरी लाज रखी
ये तेरे हबीब की बात है। वो भटक के राह हमें रह गई, ये मचल के दर से लिपट गई, वो किसी अमीर की शान थी, ये किसी गरीब की बात है। वो खुदा नहीं, बखुदा नहीं, मगर वो खुदा से जुदा नहीं, है क्या मगर वो है क्या नहीं, ये मुहिब हबीब की बात है। तुझे दरशाह से चाहिए और क्या, जो नसीब हो कभी सामना, तो बड़े नसीब की बात है। न कहीं से दूर है मंजिले, न कोई करीब की बात जब कदम रखते हैं हम, वादिये कर्बला में जब कदम रखते हैं हम, हर कदम पर अपनी पेशानी को खम रखते हैं हम।
कदम पर अपनी पेशानी को खम रखते हैं हम। या अली या हज़रते अब्बास या मौला हुसैन, या अली या हज़रते अब्बास या मौला हुसैन। बस यही नारा ज़बां पर दम बदम रखते हैं हम। बस यही नारा ज़बां पर दम बदम रखते हैं हम। वादिये करबो बला आप मुझे कितना वक्त देंगे? हाँ बता दीजिएगा। सलाम के चंद शेर पर पेश करूँगा। ये ज़ाहिद फतेहपुरी साहब का सलाम है। वस्फ़े अली रकम जो किए जा रहा हूँ मैं, वस्फ़े अली रकम जो किए जा रहा हूँ मैं, कुफ़ारे गुनाह दिए जा रहा हूँ मैं, वस्फ़े अली रकम जो दस्ते गुनाह से दामन दिल चाक चाक है, अश्कों के तार लेके सिए जा रहा हूँ मैं, अश्कों के तार लेके सिए जा रहा हूँ मैं। गर सद हजार मुश्किलें आए तो क्या खतर, मुश्किल कुशा का नाम लिए जा रहा हूँ मैं। रोशन है दिल में आतिश इश्क़े अबू तुराब, दामन तर को आँच दिए जा रहा हूँ मैं।
حق گوئی شرط الفتح آل رسول ہے باطل کا پردہ چاک کیے جا رہا ہوں میں وصف علی رقم جو کیے جا رہا ہوں میں دنیا سے کچھ بھی زیادہ سفر لے سکا نہ تو یاد داغ غم حسین لیے جا رہا ہوں میں داغ غم حسین لیے جا رہا ہوں میں انعام ازدی کی نہیں کو وہ دے رہے اور لیے جا رہا ہوں میں وہ دے رہے ہیں اور لیے جا رہا ہوں میں زاہد سنا ہے نا آئیں گے مرتضیٰ زاہد سنا ہے نظم آئیں گے مرتضیٰ یوں موت کی خوشی میں جیے جا رہا زاہد سنا ہے نظم آئیں گے مرتضیٰ یوں موت کی خوشی میں جیے جا رہا وصف علی رقم جو امام حسین یہ سلام سید وحید الحسن ہاشمی صاحب کا ہے. ان کی بہت ساری چیزیں میں نے تیار کی ہیں, ان میں سے یہ سلام پڑھا صلوات نہیں ہوں. کہونا حاجت ذکر شہ خدا کیا ہے, کہو نا حاجت ذکر شہ خدا کیا ہے, حسین ہی نے تو ثابت کیا خدا کیا ہے, کہو نا حاجت ذکر شہ
खुदा क्या है, गम हुसैन दिलों का निफाक धोता है, बस अब न पूछो के रोने का फायदा क्या है, बस अब न पूछो के रोने का फायदा क्या है, रिजाए हर एक राह में है नक्श हुसैन, मैं करबला से ना जाऊं तो रास्ता क्या है, मैं करबला से ना जाऊं तो रास्ता क्या है, अगर हुसैन की सीरत पे हो सका नामल तो फिर ये मजलिसो मातम का फायदा क्या है, तो फिर ये मजलिसो मातम का फायदा क्या है, पलटना ते जो दरिया से तशनलाब अब्बास, तो कौन जानता इस दर में वफा क्या है, तो कौन जानता इस दर में वफा क्या है, बकाए दी जमानत है फातिमा का पिसर, नहीं हुसैन तो इस्लाम में धरा क्या है, नहीं हुसैन तो इस्लाम में धरा क्या है, ये करबला के शहीदों ने हल किया वरना किसे खबर थी फना क्या है और बका क्या है, किसे खबर थी फना क्या है और बका क्या है, कहो ना हाजते और कुछ गुंजाइश है पढ़ने की या एक चीज़ मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान ले के आया था और मेरा ख्याल है कि वो आप लोगों ने सुनी नहीं होगी, तो बड़ी नायाब चीज़ है वो, और मैं पढ़ने वाले का नाम और जिसने लिखा है उसका नाम बतलाऊंगा बाद में, और ये चीज़ मैं एक ज़माने के बाद पढ़ रहा हूँ, और
शनास जिनकी क़यादत वही हुसैन, वो सुरखरू है जिनकी शहादत वही हुसैन, नाजा थी जिन पे जिनकी इमामत वही हुसैन, आईने जमाले रिसालत वही हुसैन, वो गुलसिताने फातिमा जहरा का सुर्ख फूल, खुशबू से जिसकी झूमते रहते थे खुद रसूल, जी फहम बाशूर खिरदमंद बुर्दुबार, मासूमियत के साथ अभी से अजब वकार, अज़्मे बुलंद और तबीयत में इनके सार, जुर्रत का मार का हो तो शमशीरे आबदार, मीज़ान हक का ज़ाहिरो बातिन तुला हुआ, रखा हो जैसे सामने कुरान खुला हुआ, मासूम उम्र खेल के दिन और ये शऊर, नादानियों के दौर में नादानियों से दूर, इस कम सिनी में और ये कुरान परबूर, नाना भी देखते थे नवासे में अपना नूर, कहते थे कस्बे नूर करो नूर ऐन से, मेरा हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से, कहते थे खुद रसूल के बैठा हूँ क़िबला रू, मेरी तरह हुसैन को पाओगे हू बहू, आदा तुम्हें कहीं से नहीं पर कुमुबमू, देखो मेरे हुसैन में मेरी हर एक खू, मैं खुद को देखता हूँ तो हूँ सर बसर हुसैन, आईना दरमियाँ है इधर मैं उधर हुसैन, बचपन की जैसे मेरी ही तस्वीर है हुसैन, ये वाकया है मेरी ही तनवीर है हुसैन, मेरे हर एक ख्वाब की ताबीर है हुसैन, कुरान मेरे लब पे है तफसीर है हुसैन, पैगाम बर हूँ मैं मेरा पैगाम है हुसैन, इंसान की शक्ल में मेरा इस्लाम है हुसैन, मंजिल शनास जिनकी क़यादत वही हुसैन। ये मैंने आधी नज़्म पढ़ी है, इंशाल्लाह आइंदा कभी, ये शौकत उमर थानवी साहब की नज़्म है। जज़ाकअल्लाह। गुज़ारिश उन तमाम हज़रात से जो बाहर तशरीफ़ फरमाए के अंदर तशरीफ़ ले आएँ,
और जो हजरत अंदेश तशरीफ़ फरमा है उनसे गुजारिश है कि थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ ले आएँ, ख़ासतौर पर जैसे पीछे सकलैन भाई बैठे हैं, अलमदार भाई, आप लोग आगे आगे तशरीफ़ लाएँ ताकि जश्न का माहौल मज़ीद बेहतर से बेहतर हो सके। पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। सरकार आपकी समातों को बेदार करने के लिए चार मिसरे मातम के उनवान से जनाब मीर हुसैन हैदर तकल्लुम सदा देते हैं कि इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, ज़ैनब की ज़ुल्फ़िकार है मातम हुसैन का, इस्लाम की बहार है मातम हुसैन का, ज़ैनब की ज़ुल्फ़िकार है मातम हुसैन का, उसका कोई यजीद से रिश्ता ज़रूर है, उसका कोई यजीद से रिश्ता ज़रूर है, जिसको भी नागवार है मातम हुसैन का, जिसको भी नागवार है मातम हुसैन का, जिसको भी नागवार अली, जिसको भी नागवार है मातम हुसैन का, अब ना उलझन ना बेकरारी है, अब ना उलझन ना बेकरारी है, मदहे अब्बास लब पे जारी है, अब ना उलझन ना बेकरारी है, मदहे अब्बास लब पे जारी है, और क्यों बनाता है मुंह तबर्रे पर, क्या तेरी उनसे रिश्तेदारी है, बेशुमार, अब ना उलझन ना बेकरारी है, मदहे अब्बास लब पे जारी है, क्यों बनाता है मुंह तबर्रे पर, क्या तेरी उनसे रिश्तेदारी है, क्या तेरी उनसे रिश्तेदारी है। सरकार आग पानी मट्टी और हवा, इन तीन चीज़ों इन चार चीज़ों से मिलके इंसान बना, यही हमने सुना, और यही चार चीज़ें छः मिसरों में, इसका ताल्लुक अज़दारी से, जनाब शौकत रज़ा शौकत के चंद मिसरे हैं, ये छः मिसरे आपके सामने पेश करूँगा कि आग हवा और मट्टी का अज़दारी से ताल्लुक, पानी गमे हुसैन में बहने का है सबब, पानी गमे हुसैन में बहने का है सबब, पानी गमे हुसैन में बहने का है सबब, करते हैं लोग आग पे मातम बसत ददब, करते हैं लोग आग पे मातम बसत ददब, पानी गमे हुसैन में बहने का है सबब, नौहे की हर सदा पे हवाएं हैं मुस्तरब, नौहे की हर सदा पे हवाएं हैं मुस्तरब, फर्शे अजाबी खाक पे बिछता है रोज़ो शब, फर्शे अजाबी खाक पे बिछता है रोज़ो शब, और चारों पे राज है तो शहे मशरिकैन का, चारों पे राज है तो शहे मशरिकैन का, दरअसल जिंदगी पे है कब्जा हुसैन का, दरअसल जिंदगी पे है कब्जा हुसैन का, दरअसल जिंदगी पे है कब्जा हुसैन का। और चार मिसरे के फैला रहा हूँ इसलिए कशकोले बंदगी, फैला रहा हूँ इसलिए कशकोले बंदगी, सांसों को करबला की हरारत का शौक है, फैला रहा हूँ इसलिए कशकोले बंदगी, सांसों को करबला की हरारत का शौक है, और जन्नत की एहतियाज नहीं है मुझे तो बस, जन्नत की एहतियाज नहीं है मुझे तो बस, शहरे हुसैन तेरी जियारत का शौक है, शहरे हुसैन, इंशाल्लाह हम तमाम हजरात को मौला अपने दर पे बुलाएं कि शहरे हुसैन हमको शहरे हुसैन तेरी जियारत का शौक है। और बहुत तवज्जोहात के वो कायनात का खालिक है रिस्क देता है, वो कायनात का खालिक है रिस्क देता है, ये मसला कभी चश्मे फलक नहीं सोचा, ये मसला कभी चश्मे फलक नहीं सोचा, और मेरे हुसैन ने इतना दिया मुझे शौकत, मेरे हुसैन ने इतना दिया मुझे शौकत, खुदा से मांगने का आज तक नहीं सोचा, खुदा से मांगने का आज तक नहीं सोचा, और मेरे हुसैन मेरा रिस्क रोज़ दे मुझको, मेरे हुसैन मेरा रिस्क रोज़ दे मुझको, सदा से है ये सदा छोड़ना नहीं चाहता। चौथे मिसरे पे तवज्जोहात, आपकी तवज्जोहात, दोनों हाथ उठा के नारा हैदरी लगाऊंगा इंशाल्लाह के सदा से है ये सदा छोड़ना नहीं चाहता, मेरे हुसैन मेरा रिस्क रोज़ दे मुझको, सदा से है ये सदा छोड़ना नहीं चाहता, और अली का लाल तो मांगे बगैर देता है, अली का लाल तो मांगे बगैर देता है, मैं मांगने का मजा छोड़ना नहीं चाहता। नारा हैदरी।